अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक है। अच्छा यार, आपको व्यू चेक करवाता हूँ यार। सुबहान अल्लाह, क्या नज़ारा है यार, चेक करें। पाकिस्तान की खूबसूरती यार किसी ममालिक से कम नहीं है, अगर इसको एक्सप्लोर किया जाए तो। ये चेक करें, सुबहान अल्लाह, क्या नज़ारा आ रहा है। ये पार्क है, ठीक है। और इस पार्क का आप यकीन करें, व्यू देखें, क्या खूबसूरत व्यू है। अभी आगे भी दिखाता हूँ, ये चेक करें। अभी तो इधर पार्टी शुरू हुई है, वो सामने बादल चेक करें, वो देख, ये देखें अल्लाह का की कुदरत के नज़ारे, नेचुरल जो है ना, यकीन करिए, क्या कहना है इसके। और इधर भी देख, इस तरह से भी आगे देख, इधर भी पहाड़ है। ये नज़ारा चेक करें, क्या बात है। इस खूबसूरती को क्या नाम देंगे।